हेलो दगड़ियों, मेरे बड़ों को पेलाग में कुंती पोखरी है। दगड़ियों अब लग रही ठंडी का मौसम, गांव में सुनसानी। और देखो कदू निशाश ले रही कोई नाचन। गांव में इतना मतलब गंदा लग रहा है ना। देखो ये गांव है, ये देखो ये हमारा कितना सुंदर गांव है ना। पूरे घरों की एक बनावट है। ये देखो दगड़ियों दिख। और दगड़ियों ये हमारे देवभूमि उत्तराखंड चावदा जाग जाग में कदू ठंडा पानी होला इला ठंडा पानी है। ये देखो धारा और पाइप ले लगा रखी। गर्मी में तो बक्की ठंडा रोज। ये ऊपर जंगल से आता देखो, ये क्यों बोलते रसमलाई। देखो इसके अंदर से ना और वो निकलते हैं, इसके छोटे छोटे दाने निकलते, खाने में भी अच्छा होता है। ये कुछ दवाई भी लगती है जब गाय भैंसों को क्या कहते हैं उसको टीला होता है ना। अब अभी मैं निकाल के देखती पर अभी है नहीं है ना। पहाड़ों में दगड़ियों कति शाबले होलो। ये देखो ये मैंने निकाल दिया ना। ये देखो छोटे छोटे दाने होते हैं। अभी अभी बनानी है ना ये देखो इनको धो के अभी पुष्ट नहीं हो रखा है। ये अभी इसको 2-4 महीने के बाद खोदते हैं। ये बहुत ही औषध है ये वाला ना। ये वाला हमारे यहाँ बहुत होता है ये देखो एक मैंने निकाला। ये भी इसके दाने खाते हैं ये वाले ना। ये हल्के हल्के मीठे होते हैं, ये पानी होता है इनमें। तो जब ये जानवरों को होता है ना टील होते गड़ियों क्या कहते हैं वो गुरबास झाँसना ना, तो इसका खिला के पानी पिला के ना, या जो काले भट्ट है उनको पीस के तो उसके अंदर डाल के दो तो इतनी बढ़िया औषध है। और क्या बताएं, पहले तो बहुत होता था ना हमारे यहाँ, अब थोड़ा है ये कहीं कहीं दिख रहा है। और इसको बोलते हैं पानी बेबुला बोलते हैं। पानी बेबुला हमारे पहाड़ी में पानी बेबुला कुछ है, वैसे रसमलाई बोलते हैं। ये औषध है ये देखो औषध है। अभी हुई नहीं, मैंने एक पौधा निकाला था आपको दिखाने के लिए। देखो ये वाला है। और हमारे देवभूमि उत्तराखंड में ना एक से ही दवाई मिलती, जड़ी बूटियाँ ना। ये हम भी क्या जानते थे, ये हमारे अम्मा लोग बताते थे ना हमको। हाँ, तो हमारे भी कभी जानवरों को ऐसी खांसी बुखार ऐसा हो गया ना, तो गाय बच्चों को जब दस्त लगते हैं मतलब फिर भी हम इसको देते हैं। इसमें बहुत पौष्टिक है, अच्छी दवाई है, जड़ी बूटी है ना। पहले ज़माने के लोग यही तो खिलाते थे। अभी में एक दवाई और है, वो बालों को लंबा करती है, बाल भी गिरते नहीं हैं। और दगड़ियों वो शिमारन ने अब कभी शिमारा तरफ झूलना पर बतूल दगड़ियों चादे ये मको तो फसल बा बिचार परेशान है रियान। परे लहनी ये दगड़ियों वही वाले परिवार के हैं। ये जंगल में कोई घर नहीं, जंगल का घर कोई भी खाली आ नहीं जाता है इनके घर से। वही मालकिन है, देखो बहू गजल जमने। चलो यार बढ़ाओ वहाँ, अब सुंगर बड़ी परेशान, बंदर से परेशान। लुटा यही बना दो। अच्छा ठीक है हो अब या तो अदरक भी तो खोद लेगा भी रब।
अब बताओ, अब क्या करेगा यार, ना अच्छी। सही बात यार। देखड़ियो, आप देखो इतना घनघोर जंगल हो गया है। तो पहले तो पिनालू हिनालू खोदते थे, अब हल्दी अदरक पिनालू खोदते थे, अब हल्दी भी खोदने लगे। मैं लोग परेशान हो रहे हैं, बताओ। ये देखो, ये तो भाज पाता लगी दगड़ियो, कदू बड़ी खेत होनी भे। अब सुंगर क्यों नहीं आएंगे घर तक ही आ रहे हैं। अब बताओ, ये अले छप छपर है, बंदर आ रहे हैं पता नहीं। ये कुछ पातल रही चाहो, इतनी अच्छी फसल होती थी इन खेतों में, क्या बताएं यार। बताओ, सब बंजर ही बंजर है। लोग बेचारे पिनालू हल्दी अदरक ऐसी चीज लगाते थे, और वो भी अब शुगर आगे। देखो, ये तो भाजपातल हरी सा होता है। ये देखो, ऐसा जंगली जंगल दगड़ियो मना थोड़े इन खेतों में बो रखे हैं। ये क्या बो रखे हैं जो, और बंदर है लुसन में गया नल्ले बड़े, शायद नीचे को आ रखे हैं। ये देखो, थोड़ा यहाँ घर नजदीक है, जिसके जिसके खेत हैं थोड़ा यहाँ पर आबादी हुई है, बाकी सब बंजर ही बंजर है। बंदर सुंगरों का आतंक।